हेलो बच्चों, द क्वेश्चन सेज ट्रू और फॉल्स द बैक्टीरिया दैट कॉजेज टीबी कैन बी ट्रांसमिटेड बाय ड्रॉपलेट्स रिलीज्ड फ्रॉम कफिंग। तो यहाँ पे बोल रहा है जो बैक्टीरिया टीबी कॉज करता है वो ट्रांसमिट करता है बाय द ड्रॉपलेट दैट आर रिलीज्ड फ्रॉम कफिंग बाय द इन्फेक्टेड पर्सन। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे हम की कॉन्सेप्ट की बात करें। की कॉन्सेप्ट रहेगा यहाँ पे हमारा, दैट इज ट्यूबरक्यूलोसिस। ट्यूबरक्यूलोसिस सो ट्यूबरक्यूलोसिस की अगर हम बात करें तो ये जो है बहुत ही सीरियस इन्फेक्शियस डिजीज है। इट इज अ वेरी सीरियस इन्फेक्शियस डिजीज। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो ये कॉज होता है बाय द बैक्टीरिया माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, कॉज्ड बाय माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्यूलोसिस। ठीक है बच्चों, सो हम कह सकते हैं कि जो ट्यूबरकुलोसिस है इट इज कॉज्ड बाय माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। और बात करें कि ये कौन से ऑर्गन को अफेक्ट करता है, सो ट्यूबरकुलोसिस मेनली अफेक्ट्स लंग्स। ठीक है बच्चों, मेनली अफेक्ट लंग्स। नेक्स्ट अगर हम देख लेते हैं इसका मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन, ठीक है, मोड ऑफ ट्रांसमिशन रहेगा इसका दैट व्हेन एन इन्फेक्टेड पर्सन do sneezing, coughing and spitting, then the droplet of that infected droplet cause TB. So we can write droplet of sputum when the infected person sneeze, when the infected person sneezing, coughing और spitting। ठीक है बच्चों, तो बोल सकते हैं कि ये जो टीबी कॉज करता है जो बैक्टीरिया, वो ट्रांसमिट होता है बाय द ड्रॉपलेट रिलीज्ड फ्रॉम कफिंग। So we can say that this statement is true. Hope you understood it well. Best of luck.